हेलो एंड वेलकम टू अनदर ब्लॉग। दिस इज नवेद अहमद। आज हम जा रहे हैं जी कराची। आज हमारा जो नेक्स्ट ब्लॉग है वो कराची का ब्लॉग है। हम जा रहे हैं जी हाजीपुर से कराची। हमने कल 3 टिकट लिए थे। एक टिकट हुआ था 6,000 रुपये का। और हम जा रहे हैं जी आज कराची। आज 6 बजे की हमारी सीट्स हैं और 6 बजे हम यहाँ से रवाना होंगे कराची के लिए। कल इंशाल्लाह 12-1 बजे तक हम कराची में होंगे। और हम जिस गाड़ी पर जा रहे हैं उस गाड़ी का नाम है बाला गुजर। हम आपको बाला गुजर का रिव्यू भी दिखाएंगे, उसकी जो सर्विस है उसके बारे में बताएंगे। इंशाल्लाह मिलते हैं जी आपके साथ इंशाल्लाह रास्ते में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। टाटा बाय बाय, गुड लक। This is Navid Ahmed. Welcome to Karachi trip. Turn it on, tell me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. You deserve to be alone, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. And अब हम आ गए हैं जी घर पर और थोड़ी देर में 6-6:15 गाड़ी आ जाएगी और सामान वगैरह में अपने लिए हैं। और गाड़ी में बैठ कर हम आपको बताते हैं। गाड़ी का वेट कर रहे हैं, गाड़ी का वेट कर रहे हैं। और ये भाई मुझे क्या कहते हैं, कब जा रहे हैं? मैं कुछ नहीं कह रहा। मैं अनकरीब घुमान तो चाहते हैं। और जब हम जाएंगे वो इंशाल्लाह बाइक ट्रिप करेंगे। आज तक दिल से हटकर है क्योंकि हम जा रहे हैं बस पर। और नेक्स्ट जो हमारा जो ट्रिप होगा वो इंशाल्लाह हम बाइक पर ट्रिप करेंगे। मिलते हैं इंशाल्लाह गाड़ी के साथ। हमारे गांव का व्यू दिखाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये सामने से हमारी बस आ रही है, वो आपको नज़र आ रही है, वो देखें वो सामने से हमारी बस आ रही है। और इंशाल्लाह जी हम आज जा रहे हैं कराची। और आपको रास्ते में हम आवाल भी दिखाएंगे सारे रास्ते का। और ये आ गई जब हमारी बस, इसके ऊपर हम बैठते हैं और बैठ कर चलते हैं जी सीधा कराची। الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारे सफ़र का आगाज़ हो गया। हज़ारा मोटरवे के ऊपर से हम बस के अंदर बैठ रहे हैं और ये बस का टोटल व्यू है सारा। और अब हम मौजूद हैं जी इस्लामाबाद लाहौर मोटरवे के ऊपर। और अब थोड़ी सी थकावट महसूस हो रही है। मैंने ड्राइवर से रिक्वेस्ट की थी ये वाली लाइट ऑफ़ कर दे, लेकिन उस बंदे ने ये वाली लाइट ऑफ़ नहीं की। थोड़ा सा मसला पेश आ रहा है हमें फ़िलहाल तक तो। बाकी ओवरऑल ये बस का व्यू है और सफ़र कुछ बेहतर जा रहा है और ठीक जा रहा है फ़िलहाल तक। इस लाइट का मैंने इनसे कहा था कि रिक्वेस्ट की थी ये वाली लाइट ऑफ़ कर दे, लेकिन इस बंदे ने ये वाली लाइट ऑफ़ नहीं की थी। अब जी हम जी पहुँचे हैं जी कलर कहार, यहाँ पर कंपनी की तरफ से खाना दिया जाएगा बाला गुजर की। तो ये हमारी गाड़ी। और गाड़ी के बारे में कुछ ये बताता चलूँ मैं आपको, कुछ रिफ़्रेशमेंट वगैरह तो उन्होंने नहीं दी। उन्होंने कहा जी खाना वगैरह आपको देंगे। और ये सारे मामलात है। ये कल कार पहुँच चुके हैं हम। ये गाड़ी का व्यू है और सफ़र ठीक जा रहा है, अच्छा जा रहा है फिलहाल तक तो। देखते हैं कि आगे जाकर क्या होता है हमारे साथ। और ये जी इनकी तरफ से खाना जो हमें खाना दिया गया है, ये थोड़ा सा सालन है और ये वाला खाना है जी। चलें अब गुजारा ही करना है तो अब हमें खाना पड़ेगा थोड़ी देर के लिए। और साथ में 3-4 रोटियां दी हैं और ये वाले 3 प्लेट दिए हैं टोटल खाने के लिए। ये आप खाएँ और पूरी रात इसी के ऊपर गुजारें। कोशिश करेंगे कि हम रात गुजार सकें। ये देखें
एक, दो, तीन, टोटल 3 रोटियां दी हैं और ये साथ में 3 प्लेट्स हैं। जी नाजरीन, अब हम आ गए जी बस के अंदर, और एक्सपीरियंस कुछ बुरा ही लग रहा है मुझे, फर्स्ट एक्सपीरियंस। लेकिन देखते हैं कि आगे क्या होता है। अभी तो बहुत सफ़र पड़ा है, अभी सिर्फ सिर्फ और सिर्फ 2 घंटे का सफ़र हुआ है मेरे भाई, और थकावट अभी से स्टार्ट हो गई है। देखते हैं जी आगे क्या होता है। फ़िलहाल तक तो मैं मायूस हूँ काफ़ी इस ट्रेवलिंग एजेंसी से, जिसका नाम है जी बाला गुजर एक्सप्रेस, जो कि 6:30 बजे हरीपुर से ये चली है, और अभी तक ये कलर कार पहुंची है। खाना खाया, खाना खाना खाने के बाद फ्रेश हुए हैं, और आप फिर अपने सफ़र की तरफ निकल पड़े हैं, और देखते हैं कि क्या होता है। खाना वगैरह तो आप लोगों ने देख लिया था कैसा खाना था, देखते हैं आप क्या होता है आगे। अगर आप की वीडियो में यूट्यूब पर देख रहे हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे। और आप ये फेसबुक पर देख रहे हो, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल को फॉलो कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। मिलते हैं ये रास्ते में आपके साथ। Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night